हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर आर कुमार, एमबीबीएस एएमसी जनरल फिजिशियन सर्जन पेनिनसुलाइसिस क्लिनिक गोपालगंज। आपका स्वागत है। आइए हम बात करते हैं खांसी। खांसी की हम संपूर्ण जानकारी देंगे इस वीडियो में। आप इस वीडियो पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों में शेयर और लाइक जरूर कीजिएगा। शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। इस समय ठंड का मौसम है, हर व्यक्ति को खांसी हो रहा है। खांसी में क्या क्या करें, कैसे बचें, खांसी किस कारण से होता है, इसमें हम संपूर्ण जानकारी आपको देंगे। सामान्य भाषा में खांसी काश या खंग और अंग्रेजी में कफ। जिस प्रकार में रोगी बार बार खांसता और सूखी खांसी आती है या गले से बलगम निकलता है, यह काश है। सामान्य व्यवहार में काश को शुष्क काश तथा आर्द्र गीली काश तो दो प्रकार में देखा जाता है। यदि काश के साथ कफ स्पुटम हो सकता है अथवा नहीं भी हो सकता है। पहले प्रकार के गीली प्रोडक्शन कफ ऑफ कफ इन एक्सप्रेशन तथा दूसरे प्रकार के सूखी खांसी ड्राई और नॉन प्रोडक्टिव कफ कहते हैं। रोग के प्रमुख कारण मुख, नासिक तथा गले से धूम के प्रवेश करने या धूल की गर्द आदि से युक्त मार्गों में से अथवा वायु द्वारा प्रेरित आमरस के मुख की ओर आने से, व्यायाम तथा रुक्ष अन्न सेवन करने से भोजन विरुद्ध मार्ग में चलने तथा मलरी की तथा छींकों के वेग से अवरोध से काश की उत्पत्ति होती है। खांसी श्वसन तंत्र के रेस्पिरेशन सिस्टम से रोगों के रक्त ड्राइव की हृदय युक्त के मध्य अवकाश अवरुद्ध के एक लक्षण होती है। खांसी के मुख्य दो प्रकार की होती है। शुष्क काश, काश में कफ प्रवेश न होने जाने के बार बार सूखी खांसी होना, छाती में दर्द, सिर, शंख, उदर तथा पार्श्व में शूल, उद्रोहों या वक्ष में घुटन, चौवर, मुख शुष्क, प्यास की अधिकता, मुंह में कड़ापन, स्वर भेद लक्षण होते हैं। उत्पाती अथवा अर्ध काश, काश में बार बार खांसी आना, बहुत से गाढ़ा कफ निकलता है, मुख का कफ एकत्रित रहना, दिन भर आलस्य, सिर, शूल, दुधासन तथा शरीर में क्रुतक आदि लक्षण होते हैं। श्वसन तंत्र के रोगों में काश सबसे अधिक जाने वाला लक्षण है। खांसने पर कफ निकलना श्वसनी तोत की रक्तम, श्वास, अस्थमा आदि में देखा जाता है। इस बात का सूचक कि फुंफस में श्वसनी ब्रोंकाइटिस ऊर्ध्व श्वसन तंत्र में कहीं कोई विकृति नहीं है। शुष्क काश को तो यह जानकारी मिलती है कि गला, थॉक्स या स्वर तंत्र लग्जरी में कहीं रक्त वाहिका की कंजेक्शन अथवा फुंफसक शोथ के फेरिंजाइटिस, टॉन्सिल प्रदाह के तीव्र ब्रोंकाइटिस, फ्लोरिस की प्रारंभिक अवस्था आदि में सूखी खांसी आती है। कान में मैल तथा बच्चों के पेट में विकार की सूखी खांसी, गीली खांसी, चिरकारी ब्रोंकाइटिस, श्वसिंग विस्फोट विगांडिस के रास्तों से फुंफस की वृद्धि, फुंफस वृद्धि, फुंफस कैंसर आदि में आती है। खांसी के दौर श्वास रोग के फुंफस की खांसी, सिनोफिलिया, श्वसनी विस्फोट की ब्रोंकाइटिस, क्षमा श्वसन नलिका बढ़े हुए अक्षमा की श्वास नलिका की कैंसर आदि में आते हैं। कमजोर और छोटी मोटी खांसी वृद्धावस्था में होने वाली सभी प्रकार के खांसियों के पर्याप्त बताया गया है। यक्ष्मा जन्य काश की क्षीण व्यक्तियों के शरीर के नाश करता है। बलगम रोगियों में यह कभी साथ के साथ तथा कभी व्याप्य होता है। सभी खांसी में फेफड़े में उद्भव, श्वसन तंत्र में कहीं कोई विकृति निकलने वाली, कफ में यह स्त्राव के बाहर निकलने के लिए एक प्राकृतिक साधना है। परंतु जब हम इस साधना का दुरुपयोग करते हैं अर्थात कफ या स्राव की अनुपस्थिति में भी खास काश कर कफ बाहर निकलने की कोशिश करते हैं तो गले में अनावश्यक क्षोभिंटन उत्पन्न हो जाता है।
और यही शोभ दुष्ट खांसी का मूल कारण होता है। खांसी अगर आपको बलगम है या सूखा खांसी है तो इसके लिए आप सूखा अगर खांसी है तो ब्रोजिट एलएस लीजिए, और बलगम खांसी है तो जीट लीजिए। और इसे अगर नहीं नॉर्मल होता है तो आप हमसे संपर्क कीजिए, आपका टोटल हम संपूर्ण इलाज करेंगे। थैंक यू।